दोस्तों हॉस्पिटल में इस माँ की आखिरी सांस चल रही होती है कि तभी ये माँ सोचती है कि आखिरी सांस लेने से पहले क्यों ना मैं अपने बेटे के साथ कोई ऐसी यादगार चीज बना जाऊं कि जिसे देखकर मेरा बेटा बड़ा होने के बाद मुझे याद कर सके। तब ये माँ अपने बच्चे का पैर पकड़कर इस बाल्टी में भरे अनोखे पदार्थ के अंदर पूरा घुसा देती है और पदार्थ के सूख जाने पर अपने बच्चे का पैर बाहर निकाल के इसमें सफेद पदार्थ को भी डाल देती है और थोड़ी देर में इस अनोखी चीज को बाहर निकालकर उस और पास के केमिकल को हटाने लगती है। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तो दोस्तों फाइनली इसमें से बच्चे के पैर को पकड़ता हुआ ये माँ का अद्भुत हाथ निकलता है। दोस्तों इस माँ के लिए एक लाइक तो जरूर कर देना।